दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। तो गाइस, ये रहा हमारा 43 इंच का सैमसंग का फुल HD स्मार्ट टीवी। तो दोस्तों, अभी हम YouTube पर कुछ ऑडियो टेस्ट करेंगे और वीडियो की क्वालिटी भी देखेंगे और देखते हैं कि किस तरह से ये आउटपुट देता है। चलिए गाइस, कुछ YouTube पर हम ऑडियो सुनते हैं। चलिए गाइस, मैं अपना ही चैनल यहाँ पे ओपन करता हूँ। देखिए गाइस, यहाँ पे ऑटोमेटिक बिना सर्च करे मेरा यहाँ पे चैनल आ गया है। तो गाइस, चलिए एक वीडियो प्ले करते हैं जो मैंने डाला है गाइस। चलिए OnePlus 9 Pro 5G को ही ओपन करके देखते हैं। गाइस, अगर आपने ये वीडियो अभी तक देखा नहीं है तो जाके मेरे चैनल पर देख सकते हैं फुल वीडियो। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जल्दी मुलाकात होगी किसी नए वीडियो के साथ।